अच्छा, तो अभी हम लोग विज़िट कर लिया था, वापस जा रहे हैं। रिक्वेस्ट है ज़ुबैर तनवीर साहब से, जो कि द ह्यूमैनिटी एरा के जो है वो फाउंडर भी हैं और इस पूरे इदारे को अच्छे तरीके से लेके चल रहे हैं। तो उनसे मेरी एक दरख्वास्त है कि ज़ुबैर भाई, हमने आपको देखा है जिस तरह से आप बढ़ चढ़ के लोगों की मदद कर रहे होते हैं, लोगों के लिए जो है वो जिस तरीके से भी आसानी पैदा हो सके वो आप करते रहते हैं। तो मेरी भी रिक्वेस्ट है कि ये हमारा गांव है, मीरपुर ख़ास से दूर है। एक्चुअली मैं मीरपुर ख़ास से हूँ, लेकिन मेरे जो एतराफ़ के इलाके हैं वो बहुत ज़्यादा मुतासिर हैं। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, ये सिंदड़ी के करीब है, हिंगोरनो लगता है ये गांव। हिंगोरनो के आसपास आपको बेतहाशा इस तरह के गांव दिखेंगे जहाँ पे ज़ेर आब आए हुई ये ज़मीनें। तो मेरी रिक्वेस्ट है ज़ुबैर तनवीर साहब से कि भाई प्लीज़ कुछ जितना हो सके, जैसा कि आप बलूचिस्तान में भी कर रहे हैं, आपके माशाल्लाह रूटीन के हिसाब से जो है ना वो डोनेशन जा रही हैं और आप हेल्प आउट करें लोगों की। तो मेरी रिक्वेस्ट है काइंडली यहाँ पे भी जो है ना थोड़ा सा हमारी मदद करें ताकि हम इन तक पहुँचा सकें। एक सर्कल बन जाएगा, एक चेन बन जाएगा, जिसके अंदर हम भी अपनी कंट्रीब्यूशन इस तरीके से शामिल करेंगे कि हम आपका दिया हुआ जो है वो इन तक पहुँचा देंगे। तो रिक्वेस्ट है मेरी ज़ुबैर भाई से कि वो हमारी जो है कुछ हेल्प करें ताकि इन तक पहुँच जाएँ, ताकि इनको जो उम्मीद है हमसे हमारे आने से वो थोड़ी बहुत पूरी तो ना कर सके, लेकिन थोड़ी बहुत ही सही पूरी कर दें ताकि इनका गुजारा हो जाए। हम ह्यूमैनिटी एरा के शुक्रगुज़ार हैं जिन्होंने हमें डोनेट किया और हम ये फूड जो है वो बना रहे हैं मुतासरीन के लिए। थैंक यू ह्यूमैनिटी एरा। हमारे सुफियान भाई हैं जो चावल डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं बच्चों में, और हम तहे दिल से शुक्रगुज़ार हैं ह्यूमैनिटी एरा के जिन्होंने हमें डोनेट किया और इस गरीबों की बेचारों की मदद की।